লো ব্যক্তি বিধানসভাগত সদস্য বনকার মন্ত্রী পন্ত আছে তাই সে ক্যারেক্টার acha রাখা চাই আজ লোকসভা সংবিধান সংশোধনী বিল পেশ করবেন স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী অমিত শাহ জি এটা 130 তম সংশোধনী বিল বিলের আওতায় থাকবেন প্রধানমন্ত্রী এবং মুখ্যমন্ত্রীরাও যে কোনো পদাধিকারী ব্যক্তির বিরুদ্ধে বড়সড় অভিযোগ থাকলে তাকে পদ থেকে অপসারণ করা যাবে নির্দিষ্ট সময়ের বেশি সময় যদি কোনো নেত্রমंत्री জেল হাজতে থাকে नेता मंत्री के पद के अपसरण करा जाए ये बिल नहीं केंद्रीय मंत्री रामदास की बोलन मुझे लगता है, कि जो आ रहा है ये बिल मतलब एक बार अगर किसी के ऊपर आरोप है तो में जा जा जाता है तो का जो मतलब इतना पर बड़ा पद होता है तो ऐसे बड़े पद रखकर भी जो कोई गलत काम करते हैं कोई मर्डर में केस में आते है कोई करप्शन के केस में आते हैं कोई बलात्कार के केस में आते हैं तो एक बार अगर उनको देर हो गई तो ऐसे लोगों को उस पद पर रहने का अधिकार नहीं है तो नैतिक दृष्टि से नीतिमत्ता के आधार पर यह बिल बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है और ऐसे व्यक्ति ने जो व्यक्ति मेंबर में ऑफ पार्लियामेंट होकर मंत्री बनता है जो व्यक्ति विधानसभा का सदस्य बनकर मंत्री बनता है तो ऐसे लोगों ने अपना कैरेक्टर अच्छा रखना चाहिए तो इसीलिए उनके ऊपर थोड़ा सा एक कंट्रोल रखने के लिए मुझे लगता है कि ये बिल बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट है और ये बिल सरकार पास करेगी